अभी ग्रीन लाइट ऑन हो रहा है, तुम लोग देख सकते हो ग्रीन लाइट होगा। जैसे स्मोक आएगा तो क्या होगा, ये सेंस करेगा एंड देन बजर और जो तुम्हारा रेड एलईडी है वो ग्लो करेगा। जैसे ही देखो स्मोक आ गया तो देखो रेड लाइट ऑन हो गया और बजर भी ऑन हो गया। हाय, मैं हूँ अभिजीत, वेलकम टू अभीज क्रिएशन। एंड आज है आर्डिनो सीरीज का 9th सेशन। होप सो तुम लोगों ने इससे प्रीवियस जो 8 सेशन है वो तुम लोगों ने देख लिया। अगर तुम लोगों ने नहीं देखा तो वो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहेगा, तुम लोग देख सकते हो। और उसमें मैं सिंपल वे से आर्डिनो का जो प्रोग्राम है वो स्टेप बाय स्टेप समझाया। इस सेशन में मैं बताऊंगा ये गैस सेंसर, कौन सा गैस सेंसर कौन सा प्रोजेक्ट के लिए यूज़ होगा और उसका फंक्शन एंड उसका यूटिलाइजेशन। फर्स्ट जो हमारे पास गैस सेंसर है वो है MQ2 गैस सेंसर। ये जो गैस सेंसर है ये हम लोगों को स्मोक डिटेक्शन में हेल्प करेगा। देन ये है MQ3 सेंसर जो है अल्कोहल डिटेक्शन में हेल्प करेगा। देन है MQ4 सेंसर जो हमें मीथेन डिटेक्शन में हेल्प करेगा। देन है MQ7 सेंसर जो है कार्बन मोनोक्साइड डिटेक्शन में हेल्प करेगा। मैं यहाँ पे एक छोटा सा प्रोजेक्ट तुम लोगों ने बना के रखा है। ये प्रोजेक्ट हम लोग यूज़ कर सकते हैं एज ए सिक्योरिटी अलार्म। तुम लोगों ने देखा होगा जब कोई भी शॉपिंग मॉल में एक सिक्योरिटी अलार्म रहता है फ्लोर में, जो कभी भी कोई आग लग जाने से सिक्योरिटी के लिए तो ये अलार्म लगाता है, जिसमें जैसे ही स्मोक होगा तो वो उसमें एक सिग्नल मिलेगा और वाटर पंप भी ऑन हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने वाटर पंप अलाउ नहीं किया, तो तुम लोग और एक पिन ऐड करके वाटर पंप ऐड कर सकते हो, क्योंकि जो प्रीवियस क्लास था 8th सेशन उसमें बताया था कैसे तुम लोग यूज़ कर सकते हो एक मोटर पंप को। तो ये है, जैसे अभी ग्रीन लाइट ऑन हो रहा है, तुम लोग देख सकते हो ग्रीन लाइट होगा। जैसे स्मोक आएगा तो क्या होगा, ये सेंस करेगा एंड देन बजर और जो तुम्हारा रेड एलईडी है वो ग्लो करेगा। तो पहले डेमो देख लेते हैं, उसके बाद इसका प्रोग्रामिंग एंड उसका जो कोडिंग है वो देखेंगे। जैसे देखो स्मोक आ गया तो देखो रेड लाइट ऑन हो गया और बजर भी ऑन हो गया। जैसे देखो अभी स्मोक बहुत ही कम है अमाउंट, देखो फिर से देखो जैसे स्मोक अमाउंट में हटा दिया, स्मोक अमाउंट कम हो गया, तो ये जो तुम्हारा रेड एलईडी है एंड बजर है वो ऑफ हो जाएगा। हर बार की तरह मैं ऑलरेडी प्रोग्रामिंग लिख लिया तुम लोगों के लिए, तुम लोगों को मैं समझा देता हूँ, उसके बाद कनेक्शन देख लेंगे। इंटीजर रेड एलईडी जो 12 नंबर पिन के साथ अटैच है, ग्रीन एलईडी 11 नंबर और बजर 10 नंबर, और जो स्मोक सेंसर है वो A5 के साथ अटैच है। तो तुम लोग कोई भी एनालॉग पिन यूज़ कर सकते हो। देन इंटीजर थ्रेशोल्ड, ये जो है सेंसर थ्रेशोल्ड वो हम लोगों ने 250 रखा, वो हम लोग एडजस्ट कर सकते हैं वेदर के हिसाब से, और कितना अमाउंट ऑफ मुझे स्मोक मिलने से मेरा प्रोग्राम ऑन होगा वो हिसाब से हम लोग कर सकते हैं। देन वॉइड सेटअप, इसमें सब कुछ है, जो रेड एलईडी ग्रीन एलईडी बजर ये है आउटपुट और जो स्मोक सेंसर है वो है इनपुट। सीरियल भी है 9600, ये हम लोग इसीलिए यूज़ किए क्योंकि सीरियल मॉनिटर में देखने के लिए। वॉइड लूप, इंटीजर एनालॉग सेंसर इक्वल्स टू एनालॉग रीड, जो स्मोक सेंसर रीड करेगा। देन सीरियल प्रिंट, ये सीरियल प्रिंट और सीरियल प्रिंट LN, ये मैंने पहले लास्ट क्लास में बताया था, ये हम लोग यूज़ करेंगे कि जो है हमारा सीरियल मॉनिटर है वो देखने के लिए। दे इफ जो सेंसर यहाँ पे देखो, यहाँ पे मेन जो कंडीशन है, इफ एनालॉग सेंसर ग्रेटर देन थ्रेशोल्ड, अगर थ्रेशोल्ड होता है तो क्या होगा, रेड एलईडी जो है वो हाई होगा, ग्रीन एलईडी जो ऑल टाइम ऑन हो रहा था वो लो हो जाएगा। तो बजर का टोन भी यहाँ पे मैंने डिसाइड कर लिया, तुम लोग ऑन ऑफ भी रख सकते हो। एल्स अदरवाइज रेड एलईडी लो होगा और ग्रीन एलईडी हाई होगा, बजर नो ट्यून होगा, एंड डिले हम लोगों ने 100 रखा। तो इसके बाद हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं इसका कनेक्शन, एकदम सिंपल कनेक्शन है। दो यहाँ पे देखो, यहाँ पे VCC एंड GND, ये हम लोगों ने कनेक्ट किया ब्रेडबोर्ड में। VCC एंड GND, कॉमन VCC एंड GND का बना लिया। एंड देन यहाँ पे देखो जो 3 पिन है 12, 13 एंड 10, ये हम लोगों ने यूज़ किया है बजर एंड LEDs के लिए। देखो LED का जो कॉमन है GND में कॉमन GND दिया, और पॉजिटिव जो लाइन है जो मैंने पिन डिसाइड किया वो यहाँ से 12, 13 और 10 नंबर डिसाइड किया। एंड जो है हमारे पास जो गैस सेंसर है, ये जो गैस सेंसर है, ये गैस सेंसर है MQ2 गैस सेंसर। ये है स्मोक डिटेक्शन गैस सेंसर, इसका 4 पिन्स होता है, VCC, GND,
डिजिटल आउटपुट पिन एंड एनालॉग आउटपुट पिन। तो मैंने यहाँ पे एनालॉग आउटपुट पिन यूज़ किया है, ये है A5 के साथ कनेक्टेड है। तो कोई भी जो गैस सेंसर है सबका ही सेम है 4 पिन से, तो सेम प्रोग्रामिंग सबका सेम होगा, मगर जो तुम लोग यूटिलाइज करोगे वो अलग अलग होगा। तो देखो जैसे मैं इसको ऑन किया, नॉर्मल में जो गैस का वैल्यू है वो है देखो 140 से लेके 130 ऐसे हो रहा है। जैसे कोई भी स्मोक डिटेक्ट होगा गैस में तो इसका अलग सा आएगा। देखो जैसे ही गैस मिल रहा है तो इसका देखो वैल्यू भी बहुत चेंज हो गया, ठीक है। जैसे ही मैं इसको हटा देता हूँ तो देखो इसका जो CL मॉनिटर पे वो भी अलग हो जाएगा, ठीक है। तो एकदम सिंपल प्रोजेक्ट है, तुम लोग भी प्रोजेक्ट को यूटिलाइज करो। अगर कोई भी डाउट होगा तो मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन करना। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अगर वीडियो को अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना। एंड मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड जो 10th एपिसोड होगा। थैंक यू, बाय बाय, टेक केयर।